हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एग्ज़ाम क्रेजर में। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। यूपी ट्रिपल एससी की जूनियर असिस्टेंट की जो वैकेंसी निकली थी 2016 की, उसकी टाइपिंग टेस्ट की डेट आ गई है। और ये टाइपिंग टेस्ट कब से कब तक कराया जाएगा ये भी हम आपको बताएंगे। और कहाँ से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं ये भी हम आपको बताएंगे। उससे पहले आपको एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन बता दें कि इसके बाद जो है टाइपिंग टेस्ट के बाद आपका इसमें इंटरव्यू कराया जाएगा। और इंटरव्यू के लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जूनियर असिस्टेंट की बैकलॉग की जो वैकेंसी थी उसके लिए लगातार हम इंटरव्यू की तैयारी करवाई थी। और उसके बाद जो जो ये वैकेंसी थी स्टेनो वाली, उसके लिए भी हमने लगातार इंटरव्यू की तैयारी करवाई थी। और किस तरह से इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसके भी लगातार वीडियोज़ लेकर आए थे। और उसके बाद लोअर 2 के लिए भी हम लगातार वीडियोज़ लेकर आए। तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड जो भी वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचते रहें। तो चलिए अब देखते हैं कि ये परीक्षा जो है टाइपिंग टेस्ट कब से कब तक कराई जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है यूपी ट्रिपल एससी वेबसाइट का 5 जनवरी 2021 को जारी किया गया है। और इसमें लिखा है आयोग की विज्ञापन संख्या 26/2000 परीक्षा 16 की सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत जो ये वैकेंसी निकली थी 536 पदों के लिए, उसके लिए द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा हेतु अहर पाए गए 4264 अभ्यर्थियों को हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा की तिथि जारी के लिए आयोग की सूचना संख्या इसमें दिया गया है। इसके अंतर्गत जो है बुलाया जाएगा, यानी कि 536 पदों की ये वैकेंसी थी और 4264 अभ्यर्थियों को इसमें बुलाया गया है। अब देखते हैं कि ये परीक्षा कब से कब तक कराई जाएगी। 13 जनवरी से लेकर के 23 जनवरी तक इस परीक्षा को कराया जाएगा और 2 पालियों में कराया जाएगा। कहाँ पर कराया जाएगा? तो राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में आयोजित कराया जाएगा। यहाँ पर ये डेट दी गई है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर जो अभ्यर्थियों की संख्या है प्रत्येक पाली में 240 यहाँ पर रहेगी। टोटल यहाँ पर दिया गया है 4264 अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। और ये जो प्रवेश पत्र है वो आप ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर दिया गया है यूपी ट्रिपल एससी की ऑफिशियल साइट। और इस नोटिफिकेशन को आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। चलिए अब देखते हैं कि आपको एडमिट कार्ड कहाँ से डाउनलोड करना है। और फ्रेंड्स, ये जो जो नोटिफिकेशन में इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं अभ्यर्थियों के लिए निर्देश, उन सारे को आप पढ़ लेना। और अब हम देखते हैं कि आपको वो कैसे डाउनलोड करना है एडमिट कार्ड। सबसे पहले तो आपको किसी ब्राउज़र पर जाना है और वहाँ पर टाइप करना है UP SSC.gov.in। जैसे ही हम ये टाइप करेंगे तो इस तरह से ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर ये जो दिया गया है व्यू ऑल, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह से ये वेबसाइट ओपन होगी और यहाँ पर लिखा हुआ है क्लिक हियर टू डाउनलोड योर टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड। इस पर हम क्लिक करेंगे जैसे ही, तो इस तरह से ये ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन नंबर आपको फिल करना है, नीचे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है आपको और जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद नीचे की ओर जाएंगे, इंटर वेरिफिकेशन कोड, ये जो कैप्चर कोड दिया गया है ये आपको इसमें फिल करना है। और ये जो ग्रीन बटन है डाउनलोड एडमिट कार्ड, इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपका एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। और दोस्तों, इस तरह से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इंटरव्यू के लिए आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, इंटरव्यू की तैयारी लगातार इस चैनल पर जो है करवाई जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।